सबके लिए 2 से 3 बार काढ़ा पीजिए, सर्दी जुकाम बुखार गायब। बढ़िया, देखिए भाप बनने लगा है इसमें। इसमें थोड़ा सा आपको तेज पत्ते भी डालने हैं, ये भी औषधि है, तेज पत्ते भी हम डालते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा गुड़ अगर हो तो स्वाद, तो कड़वा ज़्यादा होता है तो इसमें डालना है थोड़ा सा टुकड़ा। अब आपका औषधि प्रकार के औषधि छान रख लेना है, हल्का गुनगुना रही आपको सेवन करना है दिन भर में 3 से 4। हेल्थ हमसफर के माध्यम से कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कोई आपका सुझाव हो भी दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों को शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।